Namaste. It is such a great occasion for my family that today my grandfather Shri Lekhrasa Mehta is completing his 100 years. On this grand occasion, we have been extremely grateful to receive all your wishes and blessings in form of video messages. I, Ramit Mehta, advocate, grandson of Shri Lekhrasa Mehta, would like to thank Honorable Governor of West Bengal, former Chief Justice of India, Honorable Judges of Supreme Court of India, Honorable Judges of High Courts, Honorable Cabinet Minister, Mayor of Jodhpur, Member of Parliament, His Highnesses, revered Jain Gurus, eminent senior advocates, his colleagues at the bar, our President of the Association, eminent people from the society, people from the corporate world, respected individuals. I would like to thank personally from the core of my heart for sending all your wishes and kind words for my grandfather. We are deeply grateful. My family joins me in conveying our thanks to each one of you. Jai Jinendra. Parampita Paramatma se aap sabhi vyaktiyon ka, rishtedaron ka, talukadaron, friends ko, jinhone ki mujhe abhar vyakt kiya hai mere prati aur mujhe apni shubhkamna bheji hai, to unke liye prarthna karta hu कि वे स्वयं सताई हुए सताई हो और सबकी सेवा करते हैं. Congratulations and greetings to living legend Lekhraji Mehta on his 100th birthday. Always felt blessed in his company inside courtroom and outside. Lekhraji exemplifies the sublimity and essence of the noble profession. Let us emulate him, wish him a long, healthy life. A very happy 100th birthday, Shraddheya Lekhra Sahab. You are a very special person, not because you have lived 100 years, but because you have played a flawless century on the front foot with strokes of wisdom, court craft, subtle humor, and above all, elegant poise when the pitch played cruel. Wishing you a very good health always. Bless us, bless everyone. Thank you. Lekhra Sahab, like a vintage car, your value increases with every year that is added to your life. Today we celebrate a significant day, completing a centenary of having an incredible human being. Through many historic events and extraordinary scenarios, you have become one of the finest humans in our life. It is remarkable to see how you have so effortlessly trained generation of lawyers and judges with a reputed career of over 7 decades, inculcating ethical and moral values, leading by example. May you continue on this inspirational journey. We wish you many more years of good health, joy and peace in the service of humanity. I am thankful to Shri Ramit Mehta for giving me an opportunity to be a part of the event relating to celebration of completion of 100 years by Shri Lekhrasa Mehta. I have known Shri Mehta since my childhood because he was a contemporary of my father Shri Maktumal Sahib Singhvi and my guru Shri Marudhar Mudul. I distinctly remember 28 July 1971, the day on which I joined the legal profession, when my guru took me to the lobby of the old building of Rajasthan High Court at Jodhpur. I found a battery of senior advocates including Shri Sumechand Bhandari, Shri C.L. Agarwal and Shri M.B.L. Bhargav. When my guru introduced me as topper of the law of Rajasthan University, one of the lawyers commented that all the toppers, all the gold medalists have flopped in the profession. Immediately, another senior advocate stood up, came to me and gave me an assuring pat and said that not all the toppers have failed, many have succeeded. He was none other than Shri Lekhrasa Mehta.
Later on, in the profession, I had several opportunities to interact with Sri Lekhra Sahib Mehta because his chamber was next to the chamber of my father, Sri Bhakturmal Sahib. During our interactions, I found him to be a great lawyer who had wonderful knowledge of law, history, culture and sociology. And apart from being a great lawyer who argued his case with great zeal and enthusiasm, Sri Lekhra Sahib Mehta was a ardent teacher who used to teach the younger generation about law and social values. I am sure that Sri Lekhra Sahib will live long and continue to guide the society. यह अत्यंत प्रसन्नता की बात है कि श्री लेखराज जी मेहता अपने जीवन के 100 वर्ष पूर्ण कर रहे हैं। वे अत्यंत ही सुलझे हुए कुशाग्र बुद्धि के अधिवक्ता रहे हैं। मेरे सामने वे अपीयर हुए हैं, मुझे उनसे काफ़ी कुछ सीखने को प्राप्त होता था और वे एक अपराइट अधिवक्ता रहे। मैं हर्षित हूँ कि वे अपने जीवन के 100 वर्ष पूर्ण कर रहे हैं। मुजरा साहब, लेखराज जी मेहता साहब को जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। यू आर ए लीजेंड पर्सनालिटी नॉट ओनली ऑफ राजस्थान बट ऑफ द कंट्री एज सच। सर, यू आर ए मल्टी डायमेंशनल पर्सन, ए गुड लॉयर, अ फिलेंथ्रोपिस्ट, अ सोशल वर्कर एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट ए गुड ह्यूमन बीइंग। आपका आशीर्वाद हमेशा हम पर ही बना रहे और हम ऐसे ही आपका बर्थडे हर साल मनाए, ऐसी मैं कामना करता हूं। रिमेन इन गुड हेल्थ एंड गिव ब्लेसिंग्स ऑन अस। थैंक यू वेरी मच सर। वंस अगेन लेखराज जी, आपने बहुत बहुत बधाई हो। आपने 100 वर्ष पूरा हुआ और आज भी इन्हीं तरह आप प्रैक्टिस कर रहे हो और आप अलर्टनेस में कोई फर्क नहीं आया। मैं आप सब ने आपने बहुत बहुत बधाई दूँ, अपने परिवार ने भी बधाई दूँ और मैं आपने धन्यवाद देना चाहूँ हमारे परिवार की तरफ से कि आप इतना वर्षा से हमारा काम देख रहे हो और बहुत ही ईमानदारी से और सफलता से आप अपना केसेस सेटल कराया है। मैं हमारा परिवार आप आभारी हूँ। आप मेरे जरा वकील भारतवर्ष में बहुत कम बोला। लेखराज जी, यू आर लेजेंड इन योर ओन लाइफ टाइम। यू स्पेंट योर होल लाइफ इन द लॉ, अपहोल्डिंग द स्पिरिट ऑफ द लॉ एंड नॉट ओनली फॉर योर क्लाइंट्स बट अपहोल्डिंग द वैल्यूज ऑफ ज्यूरिसप्रूडेंस एंड अपराइटनेस। लेखराज जी सर, प्लीज एक्सेप्ट माई हार्टिएस्ट कंग्रेचुलेशंस ऑन कंप्लीटिंग ए सेंचुरी टुडे द 4th ऑफ जून। इट्स अ मैटर ऑफ ग्रेट प्राइड फॉर ऑल ऑफ अस दैट वी आर हियर प्रेजेंट इन द वेरी कमेमोरेटिव माइलस्टोन इन योर लाइफ एंड are overwhelmed, to speak this least, at being present on this very, very, very important occasion in your lifetime. I remember getting
to know you and coming in contact with you for the first time in early 80s. So we can easily say that it's almost 41 years that I've had the pleasure of knowing you, and I'm sure there'll be many more to come. I don't know how to thank you for all the lovely benefits that we have derived from your legal acumen and laid the foundation of many of our litigations very early on, so that we were following and we were proceeding on the right path. I consider myself very lucky that I have been able to proceed on the footsteps of what you had so very correctly and so very from with experience laid down. We have only used your chamber since then. Well, obviously, Raja Sahib. Jai Jinendra. वाणी, व्यवहार और आचरण में शुचिता और पवित्रता की प्रतिमूर्ति, संयमित जीवन जीने वाले श्रद्धेय लेखराज साहब अपने जीवन के 100 वसंत पूरे कर रहे हैं। मैं उन्हें उत्तम स्वास्थ्य की शुभकामनाएं देता हूं। छात्र राजनीति के काल में तत्कालीन मुख्यमंत्री श्रद्धेय भैरव सिंह जी के निर्देश पर पहली बार मुझे लेखराज साहब से मिलने का अवसर मिला, लेकिन आज भी उनके प्रेरक और सम्मोहक व्यक्तित्व की वो ऊष्मा पहली मुलाकात से लेकर के आज तक निरंतर महसूस होती है। लेखराज साहब जैसे व्यक्ति निश्चित ही अपने जीवन से हमें हमेशा हमेशा प्रेरणा देते रहे हैं। मैं सभी परिजनों को भी बहुत सारी शुभकामनाएं देता हूं। नमस्कार, मैं मंगल प्रभात लोढ़ा मुंबई से, मुंबई भाजपा अध्यक्ष। मूलतः मैं जोधपुर का रहने वाला हूं। मेरे पिताजी हाईकोर्ट जस्टिस गुमालमलजी लोढ़ा साहब और लेखाजी मेहता बहुत अच्छे मित्र थे, और मैं तब से माननीय लेखाजी मेहता को जानता हूं। उनका आशीर्वाद, उनका सानिध्य मेरे पूरे परिवार को मिलता रहा। एक ऐसा व्यक्तित्व जिसने जिंदगी भर समाज के लिए काम किया, दलित शोषित के लिए काम किया, और लीगल ल्यूमिनरीज के रूप में उन्होंने नए आयाम स्थापित किए। वो यदि चाहते जुडिशरी में जाते तो शायद सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस बनते। वो यदि चाहते तो बहुत बड़ा पैसा उन्होंने कमा लिया होता बड़े बड़े केसेस करके, पर उन्होंने जीवन में साधारण आदमी का दर्द दुख समझते हुए एक आदर्श जीवन जिया। मैं उनके 100 वर्ष उपलक्ष्य पूरे होने के उपलक्ष्य में उनको प्रणाम करता हूं, और उनका आशीर्वाद समाज को, जोधपुर के निवासियों को, और वो सारे हजारों लाखों लोग जो उनके जीवन में कभी न कभी संपर्क में आए पर आज जोधपुर से बाहर रहते हैं, उनको उनकी याद करके, उनकी जीवन शैली की याद करके प्रेरणा मिलती रहे, लंबे समय तक मिलती रहे, ये ईश्वर चरण में प्रार्थना। धन्यवाद। मंगल प्रभात लोढ़ा, आमदार, मुंबई बीजेपी अध्यक्ष। सकल धर्म संघ के लिए अत्यंत गौरव की बात है कि मारवाड़ के गौरव महान अधिवक्ता समाज रत्न आदरणीय श्री लेखराज साहब मेहता अपने जीवन के 100 वर्ष पूर्ण कर रहे हैं। जन्म दिवस तो हर किसी व्यक्ति के लिए महत्वपूर्ण होता है, और हर व्यक्ति के लिए उसका जन्मदिन किसी उत्सव से कम नहीं होता। हर किसी व्यक्ति को जन्मदिवस पर बड़े बुजुर्ग एक ही आशीर्वाद देते हैं, शतायु भव, चिरंजीवी भव। आदरणीय श्री लेखराज साहब मेहता अपने बड़े बुजुर्गों के आशीर्वाद से, परमपिता परमेश्वर और गुरुजनों के आशीर्वाद से 100 वर्ष पूरे कर चुके हैं। हम गुरुजन अपनी ओर से आदरणीय श्री मेहता साहब का सादर अभिनंदन करते हैं। उनके
दिव्य जीवन का अनुमोदन करते हैं। उन्होंने सारा जीवन उच्च विचार को अपने जीवन में चरितार्थ करते हुए बड़ा दिव्य और गरिमापूर्ण जीवन जिया है और सारे आसपास के संपूर्ण क्षेत्रवासियों के दिल में उन्होंने बहुत आदरपूर्ण जगह बनाई है। इतने उच्च पद पर होते हुए, इतने सम्माननीय व्यक्ति होते हुए भी उन्होंने कभी भी मंदिर की पूजा, सामायिक अपनी नित्य आराधना, जो संस्कार उन्हें अपने पूज्य पिताजी और माताजी के द्वारा बचपन में प्राप्त हुए थे, उन्होंने उन संस्कारों को कभी नहीं छोड़ा। और हम स्वयं देखते रहे हैं 97 साल की उम्र में, 98 साल की उम्र में भी वे प्रतिदिन मंदिर में पूजा करने के लिए जाते थे। हम समझते हैं वे सारे जोधाणे के गौरव हैं, पूरे मारवाड़ के गौरव हैं। आदरणीय श्री लेखराज साहब ने अधिवक्ता रहते हुए न्याय और कानून का संरक्षण किया, लोगों को न्याय दिलाया। उन्होंने जन जन के बीच में अपना एक आदरपूर्ण स्थान बनाया। सारे क्षेत्रवासियों के दिलों में श्री लेखराज साहब के लिए एक अलग आदरपूर्ण स्थान है। वे किसी भी जनसभा में पहुंच जाए, लोग खड़े होकर के इस युग पुरुष का सम्मान करते हैं और मानते हैं कि हमारे धर्म संघ का सौभाग्य है कि धर्म संघ में आदरणीय श्री लेखराज साहब जैसे गरिमापूर्ण व्यक्तित्व हैं। हम उनके शतायु होने पर यही शुभ भावना भाते हैं कि मुक्ति का फूल खिलता रहे जिंदगी में आपके, मुक्ति का फूल खिलता रहे जिंदगी में आपके, अनासक्ति का कमल खिलता रहे जिंदगी में आपके। आज शतायु होने पर यही करते हैं शुभ कामना, अरिहंत प्रभु का आशीर्वाद बना रहे आपके, अरिहंत प्रभु का आशीर्वाद बना रहे आपके। हमारी ओर से संपूर्ण मेहता परिवार का ढेर सारा अभिनंदन और ढेर सारा प्यार आशीर्वाद। कांग्रेचुलेशन लेखराज सर, वी आर ऑल वेरी हैप्पी दैट यू आर कंप्लीटिंग 100 ग्लोरियस ईयर्स ऑफ योर लाइफ। यू आर एन एपिटोम ऑफ व्हाट एन आइडियल एडवोकेट शुड बी लाइक। In fact, you have been a source of inspiration for many generations of advocate. I am told that you have been guru to many legal stalwarts like Justice Aram Lodha, the former Chief Justice of India, Justice Dalveer Bhandari, the former Judge of the Supreme Court and presently member International Court of Justice, and the present Chief Minister of the State, Sri Ashok Gehlot, and late Dr. L.M. Singhvi, the jurist and former High Commissioner to UK. I consider myself fortunate that I was part of the division bench with the then Chief Justice S.N. Jha in 2006. When you appeared and argued many matters before us. I consider myself fortunate that I was part of the division bench with the then Chief Justice S.N. Jha in 2006. When you appeared and argued many matters before us. Many young advocates of today should learn the way you present your case and from your mannerism and politeness, and also the respect which you pay to not only the court but also the opponent counsel. I remember in 2006 having attended a grand program which your family organized in your honor on your completing 85 years of your life. 15 years have gone so fast, it looks as though it was the talk of yesterday. I again congratulate you. Thank you.
सारे भारत के उन सभी लोगों के लिए जो कि विधि से किसी भी रूप में जुड़े हुए हैं, आज गर्व का दिवस है। आदरणीय लाल लेखराज मेहता साहब आज अपनी आयु के 100 वर्ष पूर्ण करने जा रहे हैं। श्री लेखराज मेहता साहब अपने पूरे इस जीवन काल में पूरी तरह सक्रिय रहे हैं, एक अधिवक्ता के रूप में, एक शिक्षक के रूप में और एक समाज सेवक के रूप में। 1984 में जिस वक्त मैंने विधि व्यवसाय को ज्वाइन किया, उस समय के लेखराज मेहता साहब एक शीर्षस्थ अधिवक्ता थे। मैं जब न्यायाधीश बना उस समय भी वो एक शीर्षस्थ अधिवक्ता थे और आज जब वो अपने 100 वर्ष पूर्ण करने जा रहे हैं तब भी वे पूर्णतः सक्रिय रहते हुए एक शीर्षस्थ अधिवक्ता हैं। वह हम सबके लिए एक आदर्श रहे हैं। आदरणीय लेखराज मेहता साहब मात्र अधिवक्ता ही नहीं, एक श्रेष्ठ शिक्षक और एक बहुत ही समर्पित सामाजिक कार्यकर्ता, सामाजिक नेतृत्व प्रदान करने वाले व्यक्ति रहे हैं। मेरे उनके साथ जो भी अनुभव है वह हमेशा मुझे कुछ न कुछ सीख देते रहे हैं। कुछ वर्षों पूर्व इंडियन एसोसिएशन ऑफ लॉयर्स द्वारा एक कार्यक्रम रणकपुर में आयोजित किया गया था, उस समय भी आदरणीय लेखराज मेहता साहब की वय निश्चित रूप से 93-94 वर्ष के आसपास थी। हमने उनसे यह आग्रह किया कि अगर वे इस कार्यक्रम में भाग लेंगे तो यह हमारे लिए बहुत प्रेरणास्पद रहेगा और उनकी उपस्थिति मात्र ही सभी लोगों को ऊर्जा से भरपूर कर देगी। आदरणीय लेखराज मेहता साहब उस आयु में रणकपुर पधारे और उन्होंने उस कार्यक्रम में पूरी सक्रियता से भाग लिया। मुझे एक सुबह आश्चर्य हुआ जब मैंने देखा कि सुबह सुबह लेखराज मेहता साहब रणकपुर होटल से, जिस वक्त हम उठे थे तब तक वे रणकपुर मंदिर जा कर के सेवा पूजा अर्चना करके लौट आए थे। यह उनकी समर्पण का भाव था अपने इष्ट के प्रति और उतना ही भाव उनका समर्पण का अपने व्यवसाय के प्रति भी रहा। उनका न्याय और विवेक से एक गहरा जुड़ाव रहा और यही वजह रही कि न केवल वे बल्कि उनके सुपुत्र स्वर्गीय राजेंद्र मल मेहता वे भी एक शीर्षस्थ अधिवक्ता रहे। मुझे मेरा विश्वास है कि उनके परिवार की यह लीगेसी रमित मेहता आगे बढ़ाते रहेंगे। मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं, बधाई और चरण स्पर्श आदरणीय लेखराज मेहता साहब को। विधि जगत के प्रकाश पुंज श्रीमान लेखराज साहब मेहता के 101वें जन्मदिन पर मेरे व मेरे परिवार की ओर से पूर्ण आदर सहित ढेरों ढेरों शुभकामनाएं। एक आदर्श पुरुष, एक आदर्श परिवार के मुखिया, एक समाज के रत्न, एक शहर के अभिमान, राजस्थान राज्य के गौरव, भारत देशवासियों के लिए उत्तम पुरुष प्रेरणा और विधि जगत के प्रकाश पुंज को आज दिन मेरे व मेरे परिवार की ओर से 101 बार सादर नमन। मेरे प्रिय मित्र राजेंद्र साहब मेहता के गुण स्मरण कर रीता भाभी जी, रुचि, रमेश व संपूर्ण मेहता परिवार को मैं अपनी ओर से पुनः एक बार बधाई व शुभकामनाएं प्रस्तुत करता हूँ। श्रीमान लेखराज साहब के लंबे जीवन और स्वास्थ्य की और कामना करता हूँ। धन्यवाद। परम आदरणीय लेखराज जी साहब मेहता के शतायु होने पर मैं हार्दिक बधाई देता हूँ एवं अनेकानेक शुभकामनाएं देता हूँ। नम्रता, शालीनता, सहृदयता एवं विद्वता से ओतप्रोत एक युग पुरुष के रूप में आप हम सभी के प्रेरणा स्रोत हैं। आपकी विद्वता से अधिवक्ताओं की कई पीढ़ियां लाभान्वित हुई हैं। एक अधिवक्ता के रूप में न्यायिक व्यवस्था के संचालन में आपका योगदान अप्रतिम है, जो हमेशा अविस्मरणीय रहेगा। मैं परमपिता परमेश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि आप भावी जीवन में स्वस्थ एवं प्रसन्न रहें। जिनके अनुभव की छाया तले कई पीढ़ियों ने वकालत के पेशे को सीखा है, जिनके ज्ञान के अथाह सागर से
ये विधि जगत लाभान्वित हुआ है, जिनके स्नेहपूर्वक और विनम्र स्वभाव का ये जगत कायल है। ऐसे महान व सहज पुरुष को उनके जीवन काल के 100 गौरवपूर्ण वर्ष पूर्ण करने पर हार्दिक वंदन व साधुवाद। आदरणीय एलआर मेहता साहब को जन्मदिन के उपलक्ष्य पर मेरी ओर से ढेरों शुभकामनाएं और आपके अच्छे स्वास्थ्य की मनोकामना। जय जिनेंद्र। वरिष्ठ अधिवक्ता श्री लेखराज जी मेहता 100 वर्ष की आयु पूरी कर रहे हैं। विधि के जगत में वो एक सितारे के रूप में उन्होंने काम किया, आने वाली पीढ़ियों के लिए और हमारे लिए प्रेरणा के स्रोत हैं। मैं उनके स्वास्थ्य की कामना करता हूँ और आशा करता हूँ कि वो हमें भविष्य में आशीर्वाद देते रहेंगे। ये अत्यंत हर्ष का विषय है कि श्रद्धेय लेखराज जी मेहता साहब ने 100 वर्ष का जीवन पूर्ण कर लिया है और आज उनका जन्मदिन है। इस शुभ अवसर पर मैं उन्हें सादर प्रणाम करता हूँ और जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं प्रेषित करता हूँ। श्री मेहता एक बहुआयामी व्यक्तित्व के धनी हैं। वे एक प्रखर अधिवक्ता, कुशल शिक्षक और महान दार्शनिक हैं। मैंने अपने विद्यार्थी काल में अधिवक्ता के रूप में और न्यायाधिपति के रूप में उनसे बहुत कुछ सीखा है। आज के युवा अधिवक्ताओं को भी उनसे प्रेरणा लेनी चाहिए और उनसे प्रेरणा लेकर वे सफलता का मार्ग प्रशस्त कर सकते हैं। एक बार पुनः मेरी ओर से मेहता साहब को हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद। आज का दिन हम लोगों के लिए बहुत ही सौभाग्य का पर्व है, जब हमारे आदरणीय परम श्रद्धेय लेखराज साहब मेहता अपने जीवन का शतक पूर्ण कर रहे हैं। आप एक वरिष्ठ अधिवक्ता, जाने माने अधिवक्ता केवल जोधपुर ही नहीं और पूरे देश के अंदर आपको जानते हैं। आज से 50 साल पहले जब मैं जोधपुर आया 1970 में, तो आपको मैंने एक वरिष्ठ अधिवक्ता के रूप में देखा। एक विशेष आकर्षण था, आपको ज्यादातर लोग गुरुवर कह करके पुकारते थे। मुझे बहुत ही शीघ्र एक मौका मिला जब मैंने मुझे आपको ब्रीफ करने के लिए आपके समक्ष उपस्थित हुआ। मैंने आपसे सीखा कि आप कितने मेटिकुलस थे, किस तरह से ड्राफ्टिंग करते थे, तो मैंने ड्राफ्टिंग और प्लीडिंग्स को आपसे सीखा। लॉ में कैसे रिसर्च होती है ये मैंने आपसे सीखा। उसके बारे में न्यायाधीश बनने के बाद भी आपकी दलीलें सुनी, उनसे मेरे बहुत कुछ सीखने को मिला। आज का दिन हम सबके लिए गर्व का दिन है। आप केवल एक न्यायिक क्षेत्र में ही नहीं, लेकिन सामाजिक एवं आध्यात्मिक क्षेत्र में भी आपका बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहा। आपको आज को शत शत नमन और मैं संघ कभी भी हाजिर होकर के अच्छे समय पर आपसे आशीर्वाद प्राप्त करूंगा। रिस्पेक्टेड मिस्टर मेहता, मेनी हैप्पी रिटर्न्स ऑफ द डे ऑन योर 100th बर्थडे, मेनी मोर टू कम विद ग्रेट हेल्थ। आई वॉज ब्लेस्ड टू बी ट्रांसफर टू राजस्थान बिकॉज इट वॉज ओनली देन दैट आई गॉट टू Here, an iconic like you. You are, Mr. Mehta, an institution in yourself. Wish you the very best for the coming years. Thank you. Sadar Jai Jinendra, Shriman Lekhraj Sahab Mehta ke shatayu 4 June 2021 ko 100 varsh pure karne par janmdin ki hardik badhai, bahut bahut shubhkamnaen. To say the least about Lekhraj sir, he is a living legend
in law fraternity, not only in Jodhpur or Rajasthan, but India wide. He is just like a Bhishma Pitama or Guru figure for all of us in the law field in this state. And I feel lucky that not only I had the opportunity to see him arguing many important cases, but as a judge in Rajasthan High Court, he also appeared as a lawyer in some of the matters. And I had the great privilege to hear his so erudite and lucid arguments. जिस केस पे या जिस सब्जेक्ट पे लेखराज साहब का आर्ग्यूमेंट होते थे, वो उसमें हर बार कुछ न कुछ सीखने को ही हमको नया मिलता था। और इतनी विनम्रता, इतने सम्मान से वो बहस करते थे कि इट मेड अस समटाइम्स अनईजी इन द चेयर। ही इज ए पर्सन ऑफ ह्यूमिलिटी एंड हम्बलनेस परसोनिफाइड। हम उनके बेटे की उम्र के हैं, पर आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि हम पहले झुककर नमस्कार कर पाए हों, वो पहले नमस्ते करते थे। इतना स्नेह, इतना ज्ञान, इतना धर्मनिष्ठ होते हुए भी लेखराज साहब एक शब्दों में वर्णित नहीं किए जा सकने वाली व्यक्तित्व हैं। और ये हमारा सौभाग्य है कि वो अपनी आयु की सेंचुरी पूरी कर कर अभी तक हमारे साथ विराजित हैं। हम लोग सौभाग्यशाली हैं। उन्हें बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर से प्रार्थना है कि उन्हें वो बहुत अच्छा स्वास्थ्य दें। एक बात जो मैं और कहना चाहता हूँ, वो उनके सुपुत्र श्रीमान राजेंद्र सा मेहता साहब के असामयिक निधन, जो सन 2009 में 56 वर्ष की आयु में हो गया, वो भी हमारे लिए इतना क्षतिपूर्ण क्षण था कि मैं जयपुर बेंच में जब मुझे समाचार मिला तो कोर्ट का काम, अर्जेंट काम में फिनिश करके तुरंत जोधपुर के लिए रवाना हुआ और फ्यूनरल अटेंड किया। पर अपार दुख की क्षण में भी लेखराज साहब के धर्म निष्ठ होने की वजह से उन्होंने अपने परिवार और अपने पोते श्री रमित को वकालत में एक तरह से आशीर्वाद देकर खड़ा करने का पूरा अपना योगदान दिया। देवतुल्य हैं लेखराज साहब, अहो भाग्य है। थैंक यू। It is a matter of great pleasure and pride for we, the members of law fraternity of state of Rajasthan, to learn that our esteemed member, Shri Lekhraj Ji Mehta, senior advocate, would be completing his 100 years of age on 4th of June 2021. Shri Mehta is continuing in practice since over last 75 years and is highly respected member of the bar. I remember the old days when I was student of law in 1974. That I had first come to know about Shri Mehta as an eminent lawyer of High Court. In late 70s, when I had started practice and was a young lawyer, I had an occasion of watching Mr. Mehta arguing his case. When we used to watch Mr. Mehta, we found that his preparing of the case was meticulous and his soft language, which could convey his point to the judge, and also preparing the reply of the arguments raised by the opposite counsel, including the case law, was remarkable and unparalleled. From Mr. Mehta, we had learned many points of art of advocacy and court craft. It was really a pleasure to watch him arguing a case in the court. I sincerely pray the God for happy, good, healthy, and happy life in future. Completion of 100 years may be an achievement for an ordinary person. For Mehtaji, being a Yug Darishta, it is a testimony to an era where Jodhpur has grown from strength to strength. He has nurtured, mentored members of the bar of Jodhpur who have been elevated to the bench. He has given many, many new perceptions to the law. He is a visionary, he is a devotion to the Jain religion, and its propagation will always stand for him in the times to come. His devotion to the truth and principles of Ahimsa make him
an outstanding personality, a legal legend, a doyen, a stalwart of the bar. He is an example for the young persons to emulate and follow. He is an ideal who will be always remain in the mind of the young persons of the Jodhpur bar. Many, many happy returns of the day, sir. Wish you great innings ahead. Namaskar. माननीय श्री लेखराज जी मेहता साहब का आज 100वां जन्मदिन है, इसकी मैं उन्हें बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाई देता हूं और उनसे आशीर्वाद की कामना करता हूं। विधि के क्षेत्र में मैं उन्हें विश्व पितामह ही कहूंगा, जिन्होंने अपनी कुशाग्र बुद्धि, कड़ी मेहनत और उच्च आदर्शों पर चलते हुए इस व्यवसाय को नए आयाम दिए। गीता में बताए गए स्थित प्रज्ञ के गुण आप में हैं, जिन्होंने हर सुख दुख में समभाव स्थिर स्थिति में रहकर अपने कर्मों को अंजाम दिया और अभी भी दे रहे हैं। वे मेरे गुरु थे और गुरु का आशीर्वाद हमें हर समय मिलता रहा, इसके लिए मैं अपने आप को सौभाग्यशाली मानता हूँ। आप हमेशा आने वाली पीढ़ी के लिए एक प्रेरणा का स्रोत बने रहेंगे। मैं आपके अच्छे स्वास्थ्य और लंबी उम्र की कामना करता हूं और रमेश जी को धन्यवाद देता हूं कि मुझे इस अवसर पर याद किया और शामिल होने का अवसर दिया। आपका शिष्य के के आचार्य। बड़ा शुभ अवसर है विधि के विविध विधाओं के विशेषज्ञ लेखराज साहब के 100 वर्ष पूर्ण करने पर हार्दिक बधाई एवं अभिनंदन। 65 वर्ष से सर्वांगन क्षेत्र में मुझे उनका मार्गदर्शन प्राप्त हुआ है। 40 वर्ष पूर्व उनके साथ 4 देशों की यात्रा और उस दौरान मुझे और मेरे पत्नी को जो उनका सानिध्य मिला, उसमें हमने महसूस किया लेखराज साहब में इंसानियत है, प्यार है, अखलाक है, इखलास है, और जिसके पास ये सारी दौलत है वह सबसे धनवान है। उन्होंने जी भर के सारी उम्र अपनी ये दौलत बांटी है। ईश्वर से प्रार्थनाएं बांटते रहें, साधुवाद, स्वस्थ रहें एवं कृपा दृष्टि बनी रहे। बहुत बहुत बधाई। नमस्कार। इट्स माय प्लेजर टू कंग्रेचुलेट श्री लेखराज जी मेहता साहब एडवोकेट जोधपुर एंड हिज एंटायर फैमिली on his 100th birthday. Shri Mehta Saab is a very, very humble and noble person, and his knowledge in all the fields of law is par excellence. My family's association with Mehta Saab is around 70 years old, when my father started practicing here in Rajasthan High Court, Jodhpur, in the late 50s. He always treated my father as a younger brother. I also assisted Shri Mehta Saab in many of the cases and learned a lot from him. I wish him a great health and great future. I again congratulate Shri Mehta Saab and his entire family, particularly Shri Ramit Mehta, on this happy occasion. Dhanyavad, Jai Hind. Happy centenary birthday, Papaji. Wish you many happy returns of the day. It's indeed an honor to be wishing someone at whose feet I have learned elements of law and lawyering. Sir, both through innumerable triumphs and adversities, you have defied all odds to become the most inspirational human in our lives. Papaji, you continue to be a fine example of what it is to live a humble, moral and prosperous life with no grievance worth the name towards anyone or anything. Wish you good health and happiness once again. मैं राजस्थान के विधि जगत के युग पुरुष लेखराज मेहता साहब को उनकी 100वीं वर्षगांठ पे शुभकामनाएं प्रेषित करता हूं एवं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि उनको अच्छा स्वास्थ्य इसी प्रकार से प्राप्त रहे और उनका मार्गदर्शन विधि जगत को एवं अधिवक्ता जगत को पूर्णतः इसी प्रकार से प्राप्त रहे। श्री लेखराज जी मेहता के श्री चरणों में मेरा प्रणाम। मुझे 1977 का समय आज भी याद है, जब मेरे फादर श्री गंगानगर से जोधपुर शिफ्ट हुए थे तो उन्हें चैम्बर में बैठने के लिए
सबसे पहले लेखराजी मेहता साहब ने ही जगह दी थी। उनके मार्गदर्शन में ही मेरे फादर ने दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की की थी। उनकी नॉलेज, उनकी इंटेलिजेंस, उनकी हम्बलनेस और उनकी पोलाइटनेस जो हम सब के लिए एक मिसाल है। मैं ईश्वर से उनके खुशहाल जीवन की और उत्तम स्वास्थ्य की मंगल कामना करता हूँ। धन्यवाद। आज श्रद्धेय लेखराज साहब मेहता शतायु हो गए हैं। इस अवसर पर मैं उन्हें बधाई देता हूँ। बधाई तो क्या, बल्कि मैं चरण स्पर्श कर उनसे आशीर्वाद मांग रहा हूँ। अगर ये कोरोना काल नहीं होता, समय उचित होता, तो मैं अवश्य ही स्वयं उपस्थित होकर उनसे आशीर्वाद मांगता। लेकिन मुझे विश्वास है कि जिस तरह हमारे प्रणाम करने से पूर्व ही वो झुककर और हमसे ज़्यादा झुककर प्रणाम कर दिया करते हैं, उसी तरह उन्होंने प्रातः होते ही विश्व के सभी जीवों को और मुझे भी आशीर्वाद प्रदान कर दिया होगा। ईश्वर करे उन्हें और लंबी और स्वस्थ उम्र मिले, और जिस तरह से उन्हें विधि के क्षेत्र में आयाम स्थापित किए हैं, उसी तरह से वो चिरायु होने के क्षेत्र में भी आयाम स्थापित करें। परम आदरणीय लेखराज मेहता साहब, आप हमेशा हमारे प्रेरणा स्रोत रहे हैं। बार और बेंच में जितना सम्मान मैंने आपका देखा, उतना और किसी का नहीं देखा है। आपके सदैव होने का साक्षी होना हमारे लिए गर्व की बात है। ईश्वर आपको हमेशा स्वस्थ, प्रसन्नचित और चिरायु रखे, यही मेरी कामना है। मैं देवेंद्र कछावा। एज इज राइटली सेड, एज नॉट इयर्स, अचीवमेंट्स एंड फ्रेंड्स नॉट द न्यूमेरिकल नंबर ऑफ इयर्स डिटर्मिन्स the richness of a person's life. In that counting, Lekhraj Sahab is one of the wealthiest persons of India. He has made 60 seconds of every minute, as Rudyard Kipling said, count. Lekhraj Sahab ek atyant saumya vichar ke, atyant संतुलित व्यक्ति, अपने पेशे में ही संतुलित नहीं, अपने निजी जीवन में, व्यवहार में, वाणी में एक सही सच्चे कर्मयोगी हैं। अपने पेशे में कर्मयोगी हैं और वही अनुशासन अपने निजी जीवन में कर्मयोग के आधार पर चलाते हैं। पूरी तरह से अपने खुद के स्वतः परिश्रम से, अपनी सूझबूझ से उन्होंने वकालत में एक वरिष्ठतम उच्चतम स्थान पाया है। अपनी कानूनी बुद्धि जो तीव्र है, पकड़ जो आज भी तेज है। हैप्पी बर्थडे लेखराज जी, यू हैव बीन अ ग्रेट इंस्टीट्यूशन एंड अ ग्रेट मिसाल, एंड द एंटायर बार ऑफ राजस्थान एंड कंट्री इज प्राउड ऑफ यू। You have left a great legacy in your late son Rajendra Bhai and your grandson Ramit. Amazing, fantastic. May God give you long life. लेखराज साहब को 100वें जन्मदिन पे उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं। लेखराज साहब ग्रेट मैन, हम्बल और टर्टियस, जजेस के प्रति ही नहीं जूनियर एडवोकेट के प्रति, ग्रेट लॉयर, एक्सेप्शनली कॉम्पिटेंट और लॉ प्रोफेशन को हमेशा एनालिटिकल अप्रोच रखते हैं। इम्पोर्टेंट केसेज उन्होंने आर्ग्यू किए, लॉ के डेवलपमेंट में उनका बहुत बड़ा योगदान है। हाई कोर्ट के द्वारा कई बार सीनियर एडवोकेट के लिए उनको ऑफर किया, लेकिन उन्होंने डेक्लाइन किया। मैंने उनसे बहुत सीखा है। आई फर्स्ट मेट लेखराज मेहता at his residence almost 20 years ago when I went to Jodhpur to do a case with his son Rajendra. He was very courteous and soft-spoken. The next day I was astounded to hear him in the High Court. His case was listed just above mine and he argued his case very forcefully, robustly and with great legal acumen. And in fact, when he completed his argument, I went over and complimented him. I am very happy to say that over the years, whenever I have visited Jodhpur, I have seen him in action again and again, without age ever leaving a mark on him or on his performance in court. My heartiest congratulations to him
on hitting a century, and I wish him many more glorious years at the bar. Thank you. जय श्री कृष्णा। आदरणीय लेखराज साहब के शताब्दी जन्म दिवस पर बहुत बहुत बधाई, सादर प्रणाम एवं हार्दिक शुभकामनाएं। श्रीमान मेहता साहब एक ख्यातिनाम विधिवेत्ता, विलक्षण बुद्धि के धनी, मेहनती, सरल एवं नम्र स्वभाव के व्यक्ति हैं। मुझे कई बार उनके साथ व उनके विपक्ष में काम करने का मौका मिला एवं हर बार मैंने उनसे कुछ न कुछ सीखा है। दो जो विशेषताएं जो मुझे बहुत अच्छी लगी और जिनसे मैंने बहुत सीखा है वो ये कि वे कभी भी अपना समय व्यर्थ में बर्बाद नहीं करती। दो मुकदमों के बीच में जब कभी भी समय मिलता तो वे सीधा अपने चैम्बर में जाते हैं और दूसरी फाइल की तैयारी करते हैं। यही नहीं, जब भी कोई वाद सूचीबद्ध होता उस समय वे फाइल की तैयारी उसी हिसाब से करते हैं कि वे प्रथम बार उस फाइल की तैयारी कर रहे हैं। ये दो विशेषताएं हर वकील के लिए, हर अधिवक्ता के लिए मेरा मानना है के लिए बहुत ज़रूरी हैं एवं उनसे सीखने लायक हैं। वैसे उनकी हर खूबी सीखने लायक है। मेरी तरफ से इस मौके पर बहुत बहुत शुभकामनाएं अर्पित करता हूं एवं ईश्वर से कामना करता हूं वे दीर्घायु रहें, स्वस्थ रहें एवं खुश रहें। प्रणाम। रिस्पेक्टेड श्री लेखराज मेहता जी, माय हार्टिएस्ट कंग्रेचुलेशंस ऑन दिस योर रेयर माइलस्टोन बर्थडे। सर, यू हैड अ डिस्टिंग्विश्ड करियर एट द बार एंड नॉट ओनली योर इमीडिएट फैमिली बट योर एक्सटेंडेड फैमिली, दैट इज द एंटायर बार, इज प्राउड ऑफ यू। यू आर एन इंस्पिरेशन फॉर ऑल ऑफ अस। यू आर ओनली 10 डेकेड्स ओल्ड एंड आई विश यू मोर डेकेड्स अहेड ऑफ जॉय एंड गुड हेल्थ। हैप्पी बर्थडे। Any judge or lawyer who has worked in the Rajasthan High Court would have heard the eloquence of Shri Lekhraj Ji Mehta, who at 100 still goes strong. I have been fortunate to have closely known Mehta Sahib, perhaps the oldest practicing lawyer of Rajasthan. He was a very good friend of my father, late Pandit Brij Sundar Sharma. My father, when he resumed legal practice after he resigned as a cabinet minister in 1971, shared Mehta Sahib's chamber in the High Court at Jodhpur. Mehta Sahib, a doyen at the bar, proved by example that there was no substitute for hard work. I had the honor of witnessing his brilliance on various occasions. Complexity of law or cases never seemed to bother him, and he would present his arguments in the most complex of cases in a very simple manner. He brought glory and honor not only to himself, but to the bar as well as the legal institution as a whole. He is an epitome of grace, modesty and humility, and specially very affectionate and kind to the young lawyers. May he continue to bless and inspire us and remain in good health and spirits for a long time to come. Thank you. काका साहब को धन्यवाद प्रणाम करता हूं। आज बहुत खुशी का दिन है कि आज हम काका साहब की 100वीं वर्षगांठ मना रहे हैं। काका साहब हमारा परिवार के पिता तुल्य हैं। वो मेरे प्रोफेशन में गुरु नहीं है बल्कि मेरे कॉलेज में भी वो मेरे को टीपी ट्रांसफर प्रॉपर्टी एक्ट पढ़ाया करते थे, जिसमें कि सब स्टूडेंट्स उनकी क्लास का हमेशा इंतजार करते थे। काका साहब आपका आशीर्वाद हमेशा हम लोगों का बना रहे, यही हमारी कामना है। आदरणीय दादा गुरु श्री लेखराज साहब ने सौम्यता, सरलता एवं सादगी के पुंज में अपने जीवन की एक शताब्दी पूर्ण की है, अतः मैं आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। आप एक सफल वकील ही नहीं सच्चे गुरु भी हैं, जिनके सैकड़ों शिष्य न्यायिक गगन में तारों के समान चमकते हैं। प्रसिद्ध कवि कबीर ने ठीक ही कहा है, गुरु गोविंद दोऊ खड़े, काको लागू पाव, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। ऐसे प्रेरणा सूत्र श्री लेखराज साहब को हृदय से नमन करते हुए आपके भावी सुखी एवं स्वस्थ जीवन की कामना करता। आज
लेखराज शाह मेहता साहब जो मेरे पिता तुल्य, मेरे पिताजी के बहुत ही नजदीकी पारिवारिक मित्र के समान है, मैं आज उनको तहे दिल से बधाई देता हूं। और कुछ समय कम है, कुछ बातें मैं उनके बारे में बताना चाहता हूं। जब से मैंने होश संभाला है, मैंने मेरे पिताजी के साथ लेखराज साहब को हमेशा देखा है, चाहे वो घर के कोई व्यक्तिगत या पारिवारिक कार्यक्रम हो या इनके यहाँ कोई पारिवारिक कार्यक्रम हो, तो हमारी उपस्थिति या इनकी उपस्थिति अनिवार्य थी। ऐसा प्रेम ऐसे व्यक्तित्व में बहुत ही कम पाए जाते हैं। वर्तमान समय में ऐसे लोग हमारी सोसाइटी के लिए एक इंस्टीट्यूशन की तरह हैं। भगवान इनको दीर्घायु दे, स्वस्थ रखे, और जो इनकी ये प्रेरणा है वो हमें बराबर लगातार मिलती रहे। प्रणाम मेहता साहब, इट्स अ वेरी स्पेशल डे फॉर अस। यू हैव अचीव द माइलस्टोन ऑफ 100 इयर्स। हार्टियस्ट कांग्रेचुलेशंस एंड अ वेरी हैप्पी बर्थडे टू यू। ऑल दीज इयर्स यू हैव बीन अ पिलर ऑफ स्ट्रेंथ to the entire legal fraternity in the whole of Rajasthan, and maybe I'm sure places outside. We wish and pray you continue to bless us for many more years to come. Thank you. आदरणीय सद्य दादा गुरु, सादर चरण वंदन। ये मेरा सौभाग्य है कि आपके 100 वर्ष पूरे होने पर आपके दीर्घ जीवन की शुभकामनाएं प्रेषित कर रहा हूँ। गुरु गोविंद दऊ खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपकी गोविंद जी बताए। मैंने दादा गुरु इसलिए कहा है कि आपने मेरे पिता श्री स्वर्गीय श्री संपदा जी सिंह जी को मुझे लॉ पढ़ाया है, और मेरे पुत्र अनुरूप को भी वकालत के टिप्स बताए हैं। कानून व अन्य विषयों की अपार नॉलेज होने के उपरांत भी अहंकार आप मुझसे कोसों दूर है। आप जब भी मेरे ऑफिस पधारे, मेरे असीम आग्रह के उपरांत भी कभी मेरी सीट पर ना बैठकर सामने ही बैठे, जो आपकी सरलता को दर्शाता है। एक बार जज साहब ने उनको पूछा कि आप कौन सी भाषा में बहस करेंगे, उनका जवाब था कि आप जिस भाषा में मान जाएं। इसी प्रकार छात्रों को रेसिप्रोकेटर इतने सरल रूप से समझाया कि रांधियोड़ो खाणो पाछो कोणी रांधीजे। आप आडंबर प्रदर्शन और पब्लिसिटी से हमेशा दूर रहे। आप में धार्मिकता कूट कूट कर भरी हुई है। आप हर दिन मुथाजी मंदिर में जाकर पूजा करते हैं। जोधपुर से बाहर जाने पर भी आप 5 सितारा होटल में ना रुककर मंदिर के पास ही रुकते हैं ताकि पूजा हो सके। ऐसे गरिमा पूर्ण सौम्य व्यक्ति को कोटि कोटि प्रणाम। मैं रमित को सप्रेम धन्यवाद देता हूँ कि उसने मुझे अपनी भावनाएं व्यक्त करने का मौका दिया। धन्यवाद। माय सादर प्रणाम टू लेखराज साहब। इट इज रेयर दैट अ लेजेंड लिव्स अप टू 100 ईयर्स, and it is still rarer that one gets opportunity to share the admiration for a living legend like Lekhraj Sahab. Lekhraj Sahab dominated the bar at Jodhpur much before people like us were even born. Even today, he dominates the bar with a rare academic depth and espousal of the causes of his clients, a very distinguished set of clients, from Rajwadas to the business houses to the politicians, with very scrupulous ethical standards and professional detachment. And above all, he dominates the bar with love and affection of an ajat shatru. I am very proud to share this, that now we are related as well. It's a matter of pride that we have Lekhraj Sahab among us to guide us, inspire us, and above all teach us both the lessons in law and life. Keep inspiring us, Hukam. मैं अपने आप को भाग्यशाली मानती हूं कि मैं राजस्थान के विधि परिवार का एक हिस्सा हूं, जिस विधि परिवार के सिरमौर माननीय लेखराज मेहता साहब जैसे
बड़े प्रतिभावान और कैरिस्मेटिक पर्सनालिटी के लॉयर्स रहे हैं। हम अगर उनकी उनके जीवन मूल्यों का एक भी मोती अपने जीवन में उतार पाएं, अपने व्यवहार में उतार पाएं, तो वो हमारे पूरे जीवन को सार्थक कर देगा। मेरा बहुत बहुत शुभकामनाएं और प्रणाम। आदरणीय लेखराज जी साहब से मेरा संपर्क सन 1969 से है। वे जोधपुर विश्वविद्यालय में हम लोगों को ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट पढ़ाया करते थे। उनका सबके साथ बहुत ही प्रेम भाव रहता था। जब मैं वकालत में आया तब उनको देखा तो वकालत के पैसे में भी वो हमेशा हर अधिवक्ता से बहुत ही अच्छा व्यवहार करते थे। और सत्य मैं ये कहूँ कि सत्य, प्रेम और करुणा, मानवता, ईमानदारी, परिश्रम और दूरदृष्टि के पुजारी हैं। उन्होंने अपने जीवन में इन तत्वों को हमेशा कायम रखा और रखे और आज भी इन्हीं तत्वों के आधार पर अपना जीवन जी रहे हैं। मैं लेखराज साहब के 100 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष में दीर्घायु होने की कामना करता हूँ। ईश्वर उनको स्वास्थ्य प्रदान करें और उनको दीर्घायु रखें। आदरणीय मेहता साहब के शतायु होने के उपलक्ष्य में मैं अपनी ओर से और अपने परिवार की ओर से शुभकामनाएं प्रेषित करता हूँ व बधाई देता हूँ। श्री मेहता साहब का जब से वकालत के समय में हम लोग आए हैं तब से कई चीज़ें आपसे सीखने को मिली हैं, जिसमें समय की पाबंदी, मुकदमा तैयार करना और उसको बहस करने का तरीका एवं ईश्वर में आस्था और सबसे ऊपर आपकी हम्बलिटी, ये सारी क्वालिटीज़ आपको और सभी अधिवक्ताओं से अलग करती है। और मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि आपका आशीर्वाद हम पे ऐसे ही बनाया रहे। लेखराज जी वकील साहब, लेखराज जी मेहता वकील साहब की मैं दीर्घायु की कामना करती हूँ। और वो नामी वकील, ऐसे वकील न तो हुए ना होंगे। और उन्होंने कई सिविल केस लड़े हैं, कई चुनाव याचिकाएं लड़ी हैं, ऐसे कई केसेस लड़े हैं। मैं उनके लिए बहुत बहुत शुभकामना करती हूँ। और उन्होंने, मैं उनको कम से कम 50 साल से तो उनसे मेरा परिचय है, और मेरे ही नहीं, मेरे सारे परिवार से, मेरे पिताजी से है, मेरे ससुर से है, मेरे पारिवारिक संबंध है उनसे। मैं उनके लिए बहुत बहुत शुभकामना कर रही हूँ। चाहती हूँ कि वो इसी तरीके से कोर्ट में जावे और लड़ते रहे, उनकी दीर्घायु की कामना करती हूँ। ये चाहती हूँ बहुत स्वस्थ रहे और अपनी योग्यता का जो परिणाम दिया है उन्होंने, न ऐसा कोई देगा न दे रहा है। मैं लेखराज जी मेहता के लिए बहुत बहुत शुभकामना करती हूँ और ये चाहती हूँ बहुत बहुत तंदुरुस्त रहे। श्री लेखराज मेहता के शताब्दी वर्ष पूर्ण करने पर मेरे और मेरे परिवार की ओर हार्दिक शुभकामनाएं और आपका जो स्नेह भाव हमारे परिवार से रहा है वो बना रहे। श्री नीलमन उपासना भगवान कृपा से आप सदैव आगे बने हैं, व्यवसायिक जीवन में, सामाजिक जीवन में और परिवार के लिए। मेरा निवेदन है कि आप का स्नेह हमारे परिवार का बना रहें और आप परिवार के लिए मिसाल बने। मुझे यह जानकर अत्यंत प्रसन्नता है कि हमारे वरिष्ठ एडवोकेट श्री लेखराज जी मेहता 4 जून 2021 को अपने 100 वर्ष पूर्ण करने जा रहे हैं। मैं इन्हें हृदय की गहराइयों से बहुत बहुत बधाई देती हूँ। उनका आशीर्वाद हम पर ऐसे ही हमेशा बना रहे। श्री लेखराज जी मेहता का जीवन बहुत ही सरल और सादा रहा है हमेशा। उन्होंने व्याख्याता के रूप में जनरल व्यास विश्वविद्यालय में अपनी एक नई पहचान बनाई थी। और जोधपुर शहर, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अधिवक्ताओं और जजों के रूप में माना गया है, और कई ऐसे जज और संविधान विशेषज्ञ इनके छात्र रह चुके हैं। मैं बहुत बहुत बधाई इनके जन्मदिन पर देती हूँ। इनके स्वस्थ जीवन और लंबी आयु की मैं कामना करती हूँ और इनका आशीर्वाद हम पर ऐसे ही बना रहे, ऐसी मैं ईश्वर से कामना करती हूँ। धन्यवाद।
खमागनी लेखराज जी, आपको अपने 100th बर्थडे पर बहुत बहुत बधाई। मैं चैतन्य राज सिंह जैसलमेर परिवार से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ और आप अपना ख्याल रखिए। खमागनी, धन्यवाद। सभी के आदरणीय वरिष्ठ अधिवक्ता श्रीमान लेखराज जी मेहता साहब के अपनी जीवन यात्रा की 100 वर्ष पूर्ण करने पर आज उनके जन्म दिवस पर मैं अपनी ओर से व राजस्थान हाईकोर्ट एडवोकेट एसोसिएशन की तरफ से खूब सारी शुभकामनाएं देता हूँ। आप राजस्थान न्याय जगत के सूर्य हैं जिनकी उज्ज्वल रश्मि हम सभी को प्रकाशित करती है। आप स्वस्थ रहें, दीर्घायु रहें, ऐसी मैं परमपिता परमेश्वर से प्रार्थना करता हूँ। आपका स्नेह व आशीर्वाद हम पर सदा बना रहे। द लेजेंड ऑफ द लॉयर्स फ्रेटर्निटी वाज सीनियर मोस्ट एडवोकेट श्री लेखराज जी मेहता साहब, जो राजस्थान के कानून क्षेत्र के अंदर एक ऐसी अजीम शख्सियत है जिनको मैं ये कह सकता हूँ कि कानून की एक हम वकीलों के लिए स्कूल से कम नहीं है, एक आदर्शवादी अधिवक्ता और इन्होंने अपने जीवन काल में इतनी मेहनत की है, वो वकालत को एक नया अंजाम दिया है, एक वकीलों के लिए इंस्पिरेशन है और राजस्थान में वकालत क्षेत्र में इनकी सानी कोई भी दूसरा वकील नहीं कर सकता। ऐसी शख्सियत के धनी हैं, मृदुभाषी, वो हमेशा मुस्कुराते रहते हैं। जीवन में सफलता का मूल मंत्र आपने हमें मेहनत करना बतलाया है। श्री लेखराज जी मेहता साहब को जब मैं अध्यक्ष था तो राजस्थान हाईकोर्ट एडवोकेट्स एसोसिएशन की तरफ से सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया और जोधपुर के नागरिक ने आपको नागरिक अभिनंदन से नवाजा। जोधपुर के महाराजा श्री गजय सिंह जी साहब ने सर्वोच्च सम्मान हाथी सरोपा से आपको सम्मानित किया है। ऐसे दिग्गज शख्सियत जिनके बारे में स्वर्गीय श्री भैरव सिंह जी शेखावत जब भारत के उपराष्ट्रपति थे और 2004 में मेरे प्रेसिडेंटशिप में एसोसिएशन में एक प्रोग्राम में आए थे तो उन्होंने भी श्री लेखराज जी मेहता साहब के वकालत की कला की सराहना की और कई ऐसे किस्से बतलाए जिससे कि राजस्थान के वकील लोग इंस्पायर्ड हुए, वो हमेशा होते रहे हैं। ऐसी अजीम शख्सियत का आशीर्वाद हम सब पर बना रहे। वो मेरे ही नहीं, मेरे पिताश्री व राजस्थान हाईकोर्ट व सुप्रीम कोर्ट के कई माननीय न्यायाधिपतिगण के भी गुरु रहे हैं और मैं उन्हें हमेशा दादा गुरु के नाम से संबोधित करता हूँ। उनका आशीर्वाद मेरे पर व सभी वकील समुदाय पर हमेशा बना रहे और हम इसी तरह से उनकी शख्सियत से हमेशा कुछ न कुछ सीखते रहेंगे। श्रद्धे श्री लेखराज जी मेहता न केवल एक विधिज्ञ शिक्षक वरन जैन शासन के व्रतधारी श्रावक हैं। आपके मार्गदर्शन में शिक्षा पाए अनेक विद्यार्थी भारतवर्ष के मुख्य न्यायाधीश, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, उच्च न्यायालयों के न्यायाधीश आदि पदों पर शोभा बढ़ा रहे हैं। विधि के क्षेत्र में
तो आपका तुलनीय योगदान है ही। जैन शासन के लिए आप पूर्ण व्रतधारी श्रावक के रूप में विभिन्न जैन तीर्थों की रक्षा हेतु निस्वार्थ भाव से अपना पूर्ण योगदान विभिन्न न्यायालयों, उच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय में श्री केसरिया जी, नाकोड़ा जी, अन्य तीर्थों के लिए दिया है। सेठ आनंद जी कल्याण जी ट्रस्ट, जैन स्वतंबर मूर्ति पूजक संघ आपके इन कार्यों के लिए आभारी है और परम यह कामना करती है कि आने वाले दशकों में भी हमें आपका मार्गदर्शन प्राप्त होता रहेगा। हाय, मेरा नाम जयंतीलाल गड्ढा है। मैं फिल्म इंडस्ट्री से हूँ और मेरे को बहुत खुशी हो रही है कि लेखराज जी मेहता जी के 100 ईयर्स पूरे हो रहे 4 तारीख को, और उनके आशीर्वाद हमारे साथ हमेशा बने रहे। मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा जब मैं जोधपुर आया, और उनकी सलाह सूचन और उनकी मदद से मैंने बहुत सारा सीखा भी है, और उनकी मदद से हम बहुत सारे प्रगति भी करे हैं। तो मुझे बहुत खुशी है कि लेखराज जी जैसे इंसान जो गिने चुने होंगे जोधपुर में, अगर ऐसे थोड़े परसेंटेज में हो जाए तो जोधपुर भी दुबई बन सकता है। और बहुत खुशी की बात है कि लेखराज जी के आशीर्वाद हमारे सर पे हमेशा बने रहे। थैंक यू। आदरणीय मेहता अंकल, सादर प्रणाम। आपके जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप जैसे न्यायशील, सहनशील और कर्मठ व्यक्तित्व हर पीढ़ी के लिए प्रेरणादायक है एवं अनुकरणीय है। प्रभु से प्रार्थना है आप हमेशा स्वस्थ आनंदमय जीवन यापन करें। हमारा कोटि कोटि प्रणाम। श्याम उमा कुंभट। नमस्कार, मेरा नाम सतीश कौशिक है और मैं जयंतीलाल गड्ढा उनका एक बहुत घनिष्ठ मित्र हूं, और जयंती भाई से हमेशा लेखराज जी, हमारे आदरणीय लेखराज मेहता जी, उनके बारे में हमेशा सुनता रहता था कि जब भी वो जोधपुर आते हैं तो आप कैसा ख्याल रखते हैं, कैसा मान सम्मान देते हैं उनको, और आपकी हमेशा से तारीफ करते रहते थे। तो पूजनीय लेखराज मेहता जी, आपको जन्मदिन की 100वें जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। 100वां जन्मदिन मनाना एक मेरे को लगता है बहुत ही ऐतिहासिक दिन होता है, और आप जैसे लोगों का आशीर्वाद हम पे रहे, हमारे सर पे रहे, ताकि हम जिंदगी में आगे बढ़ सकें। जैसे कि जयंती भाई बोलते हैं कि आप हमेशा बहुत सहारा देते आए हैं उनको, कि जब भी जोधपुर आते थे, आज जब बम्बई में भी आपसे जब से बात होती थी। तो इस शुभ दिन पर, इस महान दिन पर लेखराज मेहता जी आपको चरण स्पर्श, आपको सादर प्रणाम, और आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप और जिए और काम करें और हमें हमेशा आशीर्वाद देते रहें। धन्यवाद, धन्यवाद। एक बार फिर से आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। मित्रों नमस्कार। मेरे ख्याल से पिछले 3-4-5 दशकों में जोधपुर का कोई भी बाशिंदा ऐसा नहीं होगा जो श्री लेखराज सिंह मेहता के नाम से परिचित न हो। निष्णात कानूनविद और समाज सेवा में सदैव तत्पर और अनुभव और ज्ञान से भरपूर, और जब आज मुझे ये सूचना मिली कि उनका 100वां जन्मदिवस है, शतायु हो रहे हैं वो, तो मुझे लगता है कि ये सिर्फ मेहता परिवार के लिए नहीं, पूरे जोधपुर शहर के लिए गौरव की बात है। मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं मेहता परिवार को भी, और हमें श्री लेखराज सिंह मेहता पर गर्व है। धन्यवाद। नमस्कार। आदरणीय श्री लेखराज जी साहब मेहता को उनकी 100वीं वर्षगांठ पर बहुत बहुत शुभकामनाएं, बधाई एवं सादर प्रणाम। आपका जीवन अति विशिष्ट रहा है और कई पीढ़ियों को आपने मार्गदर्शन प्रदान किया है। विशेषकर विधि के क्षेत्र में आपका योगदान सर्वविदित है। लेखराज साहब, योर लाइफ हैज बीन अ रोल मॉडल एंड द लस्टर ऑफ योर अचीवमेंट्स
and the scent of your dedication is felt far and wide and will be there forever. आज के दिन मैं आपकी दीर्घायु की और स्वस्थ एवं आनंदमय जीवन की कामना करते हुए आपको फिर सादर प्रणाम करता हूँ. On behalf of JK Cement and the entire family of JK Cement, it gives me great happiness today to wish Mr. Lekh Raj Mehta all the very best and the heartiest congratulations on his 100th birthday. Completing a century of life on this earth means a life full of discipline, a life full of good habits, and Mr. Lekh Raj Mehta has imbibed all those values in his life. I also would like to take this opportunity to wish the entire family members of Mr. Mehta and wish them give them my congratulations and compliments for a life well lived so far by Mr. Lekh Raj Mehta. Mr. Mehta has supported JK Cement all these years. I think he's practiced law for over 70 years, and even this next generations, Mr. Ramit is today supporting us in so many of our legal matters as an advocate. I wish Mr. Mehta all the very best for the coming years. And sir, we look at you for your inspiration and pray for your good health and long life, and also blessings and good health and love for everyone in your family and your family members in the current COVID times. Thank you very much. I'm sure you will enjoy the evening. Our best wishes to you. लेखराज जी साहब का 4 जून 2021 को 100वां जन्मदिन आ रहा है, उसके लिए परिवार को ढेर सारी बधाइयां. आदरणीय मेहता साहब एक प्रसिद्ध व सफल वकील तो थे ही, पर एक नैतिकता के शिखर पर भी पहुंचे थे. समाज के लिए वो एक रोल मॉडल थे. आज भी सारा जोधपुर उनका नाम बड़े गर्व के साथ लेता है. आज के दिन प्रभु से यही प्रार्थना है कि उनकी आत्मा को भी मोक्ष के शिखर पर पहुंचाए. यही प्रार्थना के साथ आप सबको प्रणाम. गुड आफ्टरनून रमित जी, कॉन्ग्रेचुलेशंस टू योर ग्रैंडफादर लेख राज मेहता जी ऑन कंप्लीटिंग हिज 100 इयर्स, मोर सो फॉर बीइंग अमंग द ओल्डेस्ट प्रैक्टिसिंग एडवोकेट्स. वी ऑल प्रे मे यू लिव लॉन्ग एंड हेल्दी एंड अ प्रॉस्परस लाइफ and continue to serve the country better. You should also be proud, Mehta ji, that your grandson, Ramit Mehta, is associated with us, Jindal Saw Limited, for long and is giving us very good service. Thank you and all the best. Namaskar. Lekh Raj sahab ko sabse pehle mere pranam. Evam unke 100ve birthday pe pure PG parivar ki taraf se, pure PG Foils ki taraf se, unko bahut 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 shubhkamnaye evam badhai. मैं उनकी एक ही विशेषता बताऊंगा कि उन्होंने अगर पीजी फॉयल्स का कोई भी केस लिया है तो उस केस को वो अपना पर्सनल केस समझ के लड़े हैं, जिससे कि हमें कभी कोई उनसे शिकायत कोई कल्पना नहीं रही, और हमेशा उन्होंने हमें सही मार्गदर्शन दिया, सही गाइडेंस दी. खाली फीस के लिए या उसके लिए केस, अगर वो लगता है कि ये जरूरी नहीं है केस को तो मत करो, इस केस में आगे कुछ नहीं फायदा है तो मत करो, हमेशा हमें उन्होंने सही सलाह दी. धन्यवाद. श्री लेखराज जी मेहता को 100 साल पूरा करने के लिए मेरी हार्दिक बधाई. लेखराज जी मेहता जोधपुर और सुन समाज के अति प्रतिष्ठित व्यक्ति रहे हैं. जब भी समाज का कोई काम आया, उन्होंने आगे बढ़कर के उस काम को पूरा करने की कोशिश की. मैं उनको 40 साल से जानता हूँ, जब से मैं जोधपुर में आया, और तब से ही समाज का कोई काम लेकर के गया तो इन्होंने उस काम को पूरा किया. लेखराज जी के चिरायु रहने के लिए मेरी बहुत बहुत शुभकामना. पूजनीय लेखराज साहब, आपके 100वें जन्मदिन पर आपको ढेर सारी बधाई. आपका संबंध हमारे परिवार से मेरे जन्म के पहले से है,
जब आप मेरे पिताजी को 70 साल पहले LLB में पढ़ाते थे, माय फादर हैड द हाईएस्ट रेस्पेक्ट एंड रिगार्ड्स फॉर यू। दिनेश की बिंदु की शादी के बाद में आपसे मेरा परिचय ज्यादा हुआ। विद ए हार्ट मेड ऑफ गोल्ड एंड ए सेंचुरीज वर्थ ऑफ विजडम एंड एक्सपीरियंसेस, यू आर बाय फार द मोस्ट एक्स्ट्राऑर्डिनरी पर्सन आई हैव एवर मेट। विद रिगार्ड्स, ईश्वर आपको स्वास्थ्य और अच्छा रखे और आपको दीर्घायु प्रदान करे, सुरेश गांधी। परम आदरणीय श्रीमान लेखराज साहब, आप श्री के 100वें जन्मदिन अवसर पर हार्दिक बधाई। आप श्री ने ही जोधपुर में लॉ प्रोफेशन की साख बढ़ाई है और आप श्री के ही प्रयासों से जोधपुर में लॉ यूनिवर्सिटी की स्थापना हुई है। आप दीर्घायु हो और आपका स्वास्थ्य हमेशा अच्छा रहे, इसी एक भावना के साथ विमलराज सिंह भी। श्री लेखराज साहब मेहता का नाम आते ही स्वतः ही उनके सम्मान में सिर झुक जाता है। जोधपुर के अति विशिष्ट व्यक्तियों में से एक श्री लेखराज साहब मेहता एकमात्र ऐसे अधिवक्ता हैं जो 75 वर्ष से वकालत कर रहे हैं और अभी भी यदा कदा अपने पोते रमित का हाथ पकड़कर कोर्ट पहुंच जाते हैं। और श्री लेखराज साहब एकमात्र अधिवक्ता हैं जिन्होंने नए और पुराने दोनों हाई कोर्ट के उद्घाटन समारोह में भाग लिया। आदरणीय मेहता साहब से जब भी मुलाकात होती है वो बड़ी ही आत्मीयता से मिलते हैं। मैं ऐसी विलक्षण प्रतिभा के धनी मारवाड़ के गौरव श्री लेखराज साहब मेहता साहब को उनके शतायु जन्मदिन पर हार्दिक बधाई एवं अभिनंदन पेश करता हूं। जैन समाज के वरिष्ठतम सम्मानीय व्यक्ति श्री लेखराज मेहता, जो राजस्थान के अंदर सबसे पुराने और श्रेष्ठ वकीलों में एक रहे, आज उनका 100वां जन्मदिन है। मैंने भी जब कानून की पढ़ाई की थी तो वे मेरे गुरु भी रहे, मेरे मौसाजी लगते हैं। बहुत ही शानदार व्यक्तित्व उनका रहा, सारा जीवन निष्कलंक रहा, अपनी प्रैक्टिस में ईमानदारी रखी, वकालत में ईमानदारी रखी, समाज के प्रति निष्ठा रखी। ऐसे महान व्यक्ति के 100वें जन्मदिन पर मैं उनको हार्दिक बधाई देता हूं। स्वर्गीय राजेंद्र मेहता साहब एवं हमारे पापा जी श्री लेखराज साहब मेहता के आज दिन 100 वर्ष पूरे करने पर हमें बहुत गर्व है। इस संदर्भ में मैं यह कहना चाहूंगा कि इफ देयर वॉज एन ओलंपिक मेडल फॉर 100 ईयर्स ऑफ लीजेंडरी लव काइंडनेस एंड स्ट्रेंथ, यू वुड विन द गोल्ड। यू आर माई हीरो। हैप्पी 100th बर्थडे। दिस इज एन इनक्रेडिबल माइल स्टोन बट नॉट नियरली एज इनक्रेडिबल एज यू आर। होपिंग यू ओनली एक्सपीरियंस 100th बर्थडे ग्रीटिंग्स। होपिंग यू ओनली एक्सपीरियंस ए वेल्थ ऑफ ब्लिस एंड परफेक्ट हेल्थ ऑन योर 100th बर्थडे। यू हैव श्योरली अर्नड इट। फॉर 100 ब्यूटिफुल ईयर्स यू हैव ब्रॉट इमेंस हैप्पीनेस, लव एंड जॉय टू अवर लाइफ। टूडे वी ऑनर एंड ट्रेजर योर लाइफ एंड विश यू ए हैप्पी बर्थडे। विशिंग यू ब्लिस, हैप्पीनेस एंड हेल्थ ऑन योर 100th बर्थडे। ओ मारो अहोभाग्य है कि मैं आज परम आदरणीय लेखराजी साहब मेहता रे 100वें जन्मदिन रे उपलक्ष में दो शब्द बोलनो मने अवसर मिलियो है। लेखराज मेहता साहब विधि रे क्षेत्र रमाए तो ही इज एन इंस्टीट्यूशन। मेहता साहब पूरे जीवन कर्म योग ने फॉलो कियो है और इन उम्र माने भी पूरा सक्रिय है और एक कर्म योगी रे भांति काम कर रिया है। इस वर्ष प्रार्थना है कि मेहता साहब रो आशीर्वाद मां समारे माते बनियो रहे। यू आर सेलिब्रेटिंग द रिस्पेक्टेड लेखराज साहब इज रीचिंग
technological milestone of 100 years. He is a very distinguished and erudite legal luminary. He is highly regarded for his impeccable ethics. As a person, his humility is unmatched. All of us wish that he has many more years of productive and healthy life. आदरणीय मेहता साहब की शतायु होने पर मेरे और मेरे परिवार की ओर से बहुत बहुत हार्दिक बधाई। किसी भी व्यक्ति का शतायु होने का मतलब होता है डिसिप्लिन व सेक्रीफाइस। उन्होंने अपने जीवन में कितना स्ट्रॉन्ग डिसिप्लिन रखा है और कितने सेक्रीफाइस किए होंगे, जब जाके वो एक वर्किंग आदमी की तरह 100 साल पूरे कर रहे हैं। मैं उनके और उनके परिवार को बहुत बहुत बधाई और साधुवाद देता हूँ। पर इस शतायु होने के उपलक्ष्य में मैं एक बात और कहना चाहता हूँ कि उनके परिवार के सदस्य नमित जी व अन्य ने उनकी कितनी सेवा की होगी तब वह आज इस स्थिति में रहें। आगे मेहता परिवार और माननीय लेखराज साहब मेहता को मेरी ओर से और मेरे परिवार की ओर से बहुत बहुत बधाई। 4 जून के दिन श्री लेखराज साहब मेहता साहब अपने 100 बरस जीवन के संपूर्ण कर रहे हैं और ये दिन बहुत मेरे लिए सौभाग्यशाली है कि मैं एक उनके अनेक जाने वालों में से हूँ जो इस दिन उनके साथ रहने की चाहना रखते थे। बट इस कठिन परिस्थिति जो हम कोरोना के कारण से गुजर रहे हैं, इसमें मैं अपनी पर्सनल प्रेजेंस जो उन्हें नहीं दे सका और उनसे आशीर्वाद नहीं ले सका, इसके लिए खेद है। देखिए, ये कभी आगे पूरा होगा जब मैं जोधपुर आऊँगा और ज़रूर से उनसे मुलाकात करूँगा। लेखराज साहब मेहता का मेरा परिचय गौतम जी कोठारी के थ्रू हुआ और इन पिछले कई सालों में जब से मैं और मेरा सौभाग्य है कि मैं उनसे मिलने जा सकता था और बात कर सकता था, काफ़ी उत्साहित और काफ़ी एक सीखने के दिन जैसे दिन मेरे को लगे। लेखराज साहब मेहता के 100 दिन 100 बरस और 100 आगे के 100 साल जिस प्रकार से उनकी जिंदगी गुजरी है, वो जिंदगी एक बहुत पैशन के साथ गुजरी है, पर्पसफुल पैशन के साथ गुजरी है। या तो उनका प्रोफेशन हो, या उनके सोशल एक्टिविटीज़ हो, या उनकी धार्मिक एक्टिविटी हो, या उनकी जनरल एक्टिविटीज़ हो, सब चीज़ में एक तरह का पैशन, एक तरह की पर्पसफुलनेस, एक तरह की सिंसियरिटी, एक तरह की उनकी जो एक्सेलेंस इन एवरीथिंग, एक तरह का रेस्पेक्ट सबके लिए, रेस्पेक्ट हर तरह के समाज के लोगों के लिए, एक तरह का एंथुसियाज्म, एक तरह का बेनेवलेंस जो उनके हर कार्य में और उनके हर बोलचाल में, उनकी हर बात में दिखता था, वो एक उदाहरण सा है सबके लिए। और सबकी जिंदगी जो उनसे मिले उनको टच करता था, किसी न किसी प्रकार में, किसी न किसी रूप में उनको टच करता था। और वो जो बात हर एक की जिंदगी में बैठती थी वो सबके लिए अलग अलग इंस्पिरेशन देती थी। आई थिंक ऐसी क्वालिटीज़ के मनुष्य से, ऐसे क्वालिटी के एक मानुभाव से संपर्क रहना और उनसे सीखने का समय मुझे भी मिला, इसके लिए मैं बहुत सौभाग्यशाली समझता हूँ अपने आप को।
हम तो छोटे हैं, हम कुछ कह नहीं सकते, बट सिर्फ मांग सकते हैं और वही मांगने की मैं भावना रखूंगा। और मांगने का क्या है, मांगने का एक तो लव है, अफेक्शन है और ब्लेसिंग्स है, वही हम मांगेंगे आपसे। और आपसे यही हम प्रार्थना करेंगे कि ये हमको देते रहें हर तरफ, हर समय और हर एक्टिविटीज़ में। हमारा जो अंदर का साहस है उसको आप बढ़ाते रहें, तो इससे ज़्यादा हम आपसे और तो कुछ दे तो नहीं सकते, कुछ सिर्फ मांग ही सकते हैं, वही हम आपसे मांग रहे हैं, वही हम आपसे मांग रहे हैं। माई सिंसियर प्रणाम्स टू यू एंड ग्रीटिंग्स ऑफ ऑल डायमेंशनैलिटीज, ग्रीटिंग्स इन ऑल डायमेंशनैलिटीज ऑफ लाइफ फॉर यू एंड सीकिंग ब्लेसिंग्स फ्रॉम यू एज ऑलवेज, डॉक्टर प्रकाश। थैंक यू। कानून की सिद्धि मिली हुई है पूज्य लेखराज जी मेहता साहब को, और सिद्धि भी ऐसी कि किसी का बुरा हुआ नहीं, जो उनके दरबार में पहुंचा उसका पूरा न्याय संगत रूप से उसका न्याय दिलवाने की कोशिश करी। अंत में मैं कहना चाहूँगा, हम समझे थे कि हम ही तेरे दीवाने हैं, पर तेरे चाहने वालों का तो काफिला निकलता है। तो दरबार कुछ ऐसा है, सोच कुछ ऐसी है, मंगल शुभकामनाएँ के लिए ये है कि आप चिरायु हों, सतायु हों और आपकी लंबी उम्र हो।